नमस्कार, स्वागत है आपका रितुस किचन में। आई होप आप लोग खुश होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे और स्वस्थ होंगे। सर्दियों के मौसम में ये बेसन वाला दूध बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अगर आपको सर्दी, खांसी, जुकाम है तो उसमें ये काफ़ी आराम आपको देगा। इसको आप सर्दी भर रोज़ बना के पीजिए, बहुत ही कंफर्टिंग है और बनाना भी इसको बहुत आसान है। तो जल्दी से रेसिपी को शुरू करेंगे, रेसिपी को पूरा देखिएगा। तो मैंने एक कढ़ाई ले ली है, आप पैन या कढ़ाई कुछ भी ले सकते हैं, और इसमें डाल दिया है 1 चम्मच देसी घी। और जब हल्का सा ये मेल्ट हो जाए और फ्लेम को आप लो कर दीजिएगा, और तब इसमें डालिएगा 1 टेबल स्पून बेसन। और मैंने हाफ़ टी स्पून इसमें छोटी इलायची का पाउडर डाला है, यानी ग्रीन वाली इलायची का पाउडर। और थोड़े से इसमें मैंने केसर के धागे डाले हैं। और 2 चम्मच इसमें मैंने बादाम क्रश किए हुए डाल दिए हैं। और अब इन सभी चीज़ों को हमें लो फ्लेम पर ही थोड़ा सा भून लेना है, ताकि बेसन का जो कच्चापन है वो निकल जाए। बहुत ही फ़ायदेमंद ये दूध बनता है और सर्दियों में इसको पीने का मज़ा ही अलग है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना। देखिए, काफ़ी हद तक बेसन जो है वो भुन चुका है। इस टाइम पर हम इसमें 2 चुटकी हल्दी ऐड करेंगे, और इसको भी हम हल्का सा भून लेंगे। और जैसे ही ये सब चीज़ें भुन जाएंगी, तब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो मैंने 2 कप दूध लिया है, और इसको आप एकदम से मत डालिएगा, इसमें थोड़ा थोड़ा करके हम दूध डालेंगे ताकि लम्स ना बने। तो मैंने थोड़ा दूध पहले डाला है और अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है बेसन के साथ। अगर आप एक साथ सारा दूध डाल देंगे तो इसमें लम्स पड़ सकते हैं। तो इस तरीके से आप जो है पहले दूध को हल्का सा मिक्स कर लीजिए बेसन में। और देखिए, अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें दूध ऐड कर देंगे सारा। ये देखिए, बहुत अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर लिया है, और अब इसमें बॉईल आने देंगे। अब हमें इसे अच्छे से बॉईल आ जाने पर इसमें हम अपने पसंद का कोई भी स्वीटनर ऐड करेंगे। ये देखिए, बहुत अच्छे से इसमें उबाल आ चुका है, आप देख सकते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ पाउडर शुगर। तो मैंने 1 टेबल स्पून पाउडर शुगर ऐड किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। और अगर आपको शुगर है, डायबिटिक हैं अगर आप, तो आप इसमें शहद का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और ये बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। 2 से 3 मिनट तक और इसको पका लेंगे अच्छे से, ताकि ये थोड़ा गाढ़ा हो जाए। बहुत ही बढ़िया सी इसकी खुशबू आ रही है, और अब ये बहुत अच्छे से पक चुका है। अब इसको सर्व कर लेंगे। तो अगर आप इसको रोज़ पिएंगे बना करके, तो आपको सर्दी, खांसी, जुकाम बिल्कुल भी नहीं होगा। और अगर है तो उसमें काफ़ी आराम आपको मिलेगा। तो ये आप ज़रूर बना के पीजिएगा। आपको ये आसान सी रेसिपी कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैंने इसको बादाम से गार्निश किया है, आप अपने मनपसंद तरीके से गार्निश कर सकते हैं। अगर अच्छी लगी है रेसिपी तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर लेना। मैं जल्द आऊँगी नई रेसिपी के संग। थैंक यू फॉर वॉचिंग।